हेलो गाइस, आज मैं बनाने जा रही हूँ भटूरे और मैं शेयर करूंगी आपके साथ भटूरे की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। इसे बनाना बहुत ही आसान होता है। इसके लिए मैंने लिया है आधा केजी मैदा और उसमें मैं डालूंगी आधा कटोरी दही और थोड़ी सी चीनी और थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा बेकिंग पाउडर और थोड़ी सी रिफाइंड ऑयल, और इसे मैं कर दूंगी मिक्स। और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसका बनाऊंगी मैं डो। और जब डो बन जाएगा तो उसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे 20 से 25 मिनट के लिए गीले कपड़े से ढककर। और उसके बाद उस डो से बनाएंगे भटूरे और उसको गरम तेल में तल लेंगे, जो कि बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनकर तैयार हो जाएगी।